The line which connects these two vertices is said to be edge. And vertices, edges are there. And there are different kinds of graphs depending on whether edges have directions. And he jaka theory ame he theory ek dafo concept padhi wada tale ke deeply ek dafo padhi wano graphs are related apo agte halonda theek hai na yasir umar yes sir aisa hi theory ek dafo padhi wano shabas ji sir सिंपल इमेज में लिखेला या सजी स्टडी के शाबाश रिजवान ये सारी थ्योरी पढ़े एक बार आप लोग there are different kinds of graphs depending on whether edges have directions and a graph there are different types एजेस के कदे डायरेक्शंस होंगे और कदे डायरेक्शंस ना होंगे मतलब एक ही एज आ देर इज अ पर्टिकुलर डायरेक्शन वेदर मल्टीपल एजेस कैन कनेक्ट द सेम पेयर ऑफ वर्टेक्सेस माना ही एक लो वर्टेक्स आ ये दो वर्टेक्स आ माने नाउ द एजेस मींस मल्टीपल एजेस कैन कनेक्ट सेम वर्टेक्सेस माना ही एक लो वर्टेक्स आ ये दो वर्टेक्स आ एक ही एज ही आ बी एज ही आ आई बी गाली या वेदर लूप्स आर अलाउड चा लूप्स काते अलाउड होना न लूप्स मींस एज टुवर्ड इटसेल्फ द वर्टेक्स अने का पो तो जे प्रॉब्लम्स इन ऑलमोस्ट एवरी कंसीवेबल डिसिप्लिन कैन बी सॉल्वड यूजिंग ग्राफ मॉडल्स प्रॉब्लम्स ये के रिलेटेड होना कैन बी डिसिप्लिन सा यूजिंग ग्राफ्स सॉल्व थी सकन ता वी विल गिव एग्जांपल्स टू इलस्ट्रेट how graphs are used as models in a variety of areas for instance we will show how graphs are used to represent the competition of different species in an ecological niche how graphs are used to represent who influences whom in an organization means you can say that graphical representation of given data you can graphically represent data by using edges and vertices ये सजा हम जाए एप्लीकेशंस भी लिखे लन कदे लूप सलो ढूंढा न कदे ना ढूंढा कदे एजेस के डायरेक्शन होंगी या कदे ना होंगी या कदे मल्टीपल एजेस अलो ढूंढी हैं कुछ ग्राफ्स में कुछ में रिलेशन ना ढूंढा दिस ऑल अबाउट दिस टॉपिक इज ऑल अबाउट लाइक दिस यूजिंग ग्राफ मॉडल्स वी कैन डिटरमाइन वेदर इट इज पॉसिबल टू वॉक डाउन ऑल स्ट्रीट्स in a city without going down a street twice and we can find the number of colors needed to color the region of a map means this is all about the usage of graphs theek hai na abdul samad ji ji sir sahi hai in a city jo tum asan view sub cities walk kare sakun ta without multiple edges mana bachak rehan ka bina and this is all about like this so graphs and graph models our very first definition of graph is written in front of you and in that definition mein to chahe to a graph it is consisted of vertex and edge vertices and edges consists of V, a non-empty set of vertices or nodes. Vertices and nodes are same. And E is edge, a set of edges. Each edge has either one or two vertices.
associated with it called its endpoints. अगर जैसे हिकड़ी हिकड़ो वर्टेक्स था, है ना कि हिकड़ी एज डिजिट बिन वर्टाइसेस के कनेक्ट करे थी सके, बैंड पॉइंट भी थी सकन था, हिकड़ो भी थी सके तो, एंड एज इज सेड टू कनेक्ट इट्स एंड पॉइंट्स. ये जो का एज आ दिस लाइन, दिस वन इज सेड टू कनेक्ट इट्स एंड पॉइंट्स. माना हिकड़ी ही एंड पॉइंट, दी ही एंड पॉइंट. These two endpoints are said to be vertex or node. And then kya sa vertex ya node chhoga. Theek hai bataye? Ji sir, okay. Very important. After that, say to the set. And then jo description aaj jo last bhi topic padhe ho se, unme bhi yehi shayi hai. वधीक इन में तो चाहे द शेप ऑफ वर्टाइसिस वी ऑफ अ ग्राफ जी मे बी इन्फिनाइट. इन में इन्फिनाइट वर्टाइसिस भी थी सकन था कि ग्राफ में. अ ग्राफ विथ एन इन्फिनाइट वर्टेक्स सेट और इन्फिनाइट नंबर ऑफ एजेस इज कॉल्ड इन्फिनाइट ग्राफ. नाउ पॉइंट आउट दिस पॉइंट. इन्फिनाइट ग्राफ कह के चल रहा हूं. The set of vertices of a graph may be infinite. A graph with an infinite vertex set or infinite number of edges. And in comparison, a graph with a finite vertex, then the vertex can be like 1, 2, 3 vertex are there. If you connect through edges, 3 vertex and 3 edges are there. You can say that this is finite graph. This is finite graph. उमेर क्लियर है? रिजवान यस सर क्लियर है जी सर. ठीक है. इन दिस बुक और इन अ बुक में वी विल यूजुअली कंसीडर ओनली फाइनाइट ग्राफ्स. वी विल स्टडी ओनली फाइनाइट ग्राफ्स इन दिस बुक. और जेके टॉपिक्स था अग में भी पढ़ो आने भी जेको पढ़दा से दैट इज टोटली रिलेटेड विद फाइनाइट ग्राफ्स. मींस you can easily count the number of vertices as well as the number of edges. Now suppose that network is made up of data centers and communication links between computers. We can represent the location of each data center by a point and each communication link by a line segment as shown in figure number 1. Data structure, data communication, taaki khabar hai, you all are the students of computer. This computer network can be modeled using a graph in which computer jo network hai, you can model by using graph in which the vertices of the graph represent the data centers and the edges represent communication skills. And in mein to the vertices jeki hundu in the data structure mein of the graph represent the data centers like this 1, 2, 3 and the edges represent communication links. After that figure number 1, like there are some particular cities, Los Angeles, San Francisco, Denver, Chicago, Detroit, Washington and New York. Means San Francisco to Denver and also to Los Angeles, and Los Angeles to Denver, Denver to Chicago to Detroit, and Chicago is directly connected with New York and also to Washington. Washington is connected to New York and Detroit to New York. This is graph model of particular city of US. Graph by using points to represent vertices and line segments, possibly curved to represent edges. He thoro padhi in the theory, shabas, in the graphs are related, shabas.
पढ़ी में ग्रुप में ता सबनी का पूछा तो इन जो इन में चाहे छा तो छा ता के समझ में आए शाबाश पढ़ियो ताहिर समझ यासिर यासिर करगा सर पढ़ो क्या शाबाश शाबाश इन में जेका पॉइंट समझ में ना अचे पूछो शाबाश सर ये हाउएवर से थोड़ा बताइएगा दिस इज नॉट नेसेसरी बिकॉज एनी कौन सी लाइन सर ये फोर्थ लाइन जो है हाउएवर दिस इज नॉट नेसेसरी बिकॉज ऑफ एनी डिपिक्शन यूजिंग पॉइंट्स टू रिप्रेजेंट देयर आर व्हेन वी ड्रा अ ग्राफ वी जनरली ट्राई टू ड्रा एजेस सो दैट दे डू नॉट क्रॉस कह रहे जब हम ग्राफ ड्रा करते हैं तो हम एजेस बनाते हैं एजेस जो लाइनें होती हैं वर्टाइसेस के बीच में वो एक दूसरे को क्रॉस नहीं करती मगर कह रहा है ये जरूरी नहीं है कि हमेशा एजेस एक दूसरे को क्रॉस ना करें बिकॉज एनी डिपिक्शन यूजिंग पॉइंट्स टू रिप्रेजेंट वर्टाइसेस एंड एनी फॉर्म ऑफ कनेक्शन बिटवीन वर्टाइसेस कैन बी यूज्ड वर्टाइसेस के बीच में आप कोई भी मेथड जो है वो यूज कर सकते हैं भले वो एजेस को क्रॉस करे इट्स ओके ओके सर शाबाश डिपिक्शन मीन्स या सिर्फ मैंने बयान करण कोई भी बयान करण यूजिंग पॉइंट्स कें भी शय के तहत बयान था कहो बाय यूजिंग पॉइंट्स टू रिप्रेजेंट वर्टाइसेस एंड एनी फॉर्म ऑफ कनेक्शन बिटवीन वर्टाइसेस कैन बी यूज आयन पढ़ी हो लारे डिंकी शाबाश नूरुलैन पढ़ी वो तो मैं तह का पूछा तो इन में ही छाए ही छाए शाबाश
ओके टाइम वेट लेट अदर्स क्लियर समझ हैव यू कंप्लीटेड यस सर हाँ गर्ल्स पुत्र तां क्लियर करे छियो कॉमन लारेब वशाबा प्री त्रिशान मेर यस सर कंप्लीट करे छियो ठीक है यासिर यो यासिर तां बुधायो व्हाट इज सिंपल ग्राफ सर मी न यासिर लाशारी सर जे में ब जके एजेस होजन वे कनेक्ट न थियन माने सिंपल पेयर उने सिंपल पेयर उने के चाहे सिंपल ग्राफ उने के चाहे व्हेन टू edges connect to the same pair is called simple graph आजीशान यस सर सर बेसिकली सर जो ग्राफ जो मथ ग्राफ आ फर्स्ट पैराग्राफ है जो उनमें सिंपली मना ये वर्टेक्सेस है एजेस के बारे में बताए तो मना सिंपली असा पर शा कदा हूं तो असा एजेस ड्रा कदा हूं तो जिया असा के जो वर्टेक्सेस है उन का अगते ना ले आवन ठीक है आई जो असा ग्राफ जो असा ड्रा कदा वो आर्बिट्री हुंदा आम तौर पे जो जो पैराग्राफ नंबर सेकंड आ उनमें असके इंट्रोड्यूस तो कराए सिंपल ग्राफ्स माना एक अड़ा ग्राफ्स हूँ जैमें वर्ट जी एज हूँ वह कनेक्ट कह डिफरेंट वर्टेक्सिस माना वर्टेक्स हों उनको ब सेम एजिस नियन ठीक है उनमें चे तो माना जड़ी अड़ी एज आज ए का बी आना यो माना जरूरी है माना बी एन माना एज हूँ बी टू ए माना ए टू बी उनकी होंगी मल्टीपल माना ग्राफ्स तो वरी इंट्रोड्यूस कराए तो माना उनमें शा हों तो असो जो टू वर्टाइज होंगे तो उनको माना एक का एजस्टी हाँ समझ तुम बुध जी सर तुम बुध सिंपल ग्राफ सर सिंपल ग्राम में ये बात आने जगह वर्टेक्स है ना हाँ एक वर्टेक्स वहाँ है के निकले मतलब उनमें मल्टीपल एजेस ना होते ना ओनली सिंपल पॉइंट no two edges means multiple edges not allowed in simple graphs mana hey let's suppose this is a and this is b these two are connected I cannot draw another edge connecting a and b so these type of graphs are said to be simple graphs clear hai umar ji sir tahir yes sir clear hai sir मल्टीग्राफ्स हाँ मल्टीग्राफ्स हूँ वॉट इज मल्टीग्राफ सर मल्टीग्राफ्स वे हूँ सर मां बुधा हाँ हाँ बुधा उमेर सर मल्टीग्राफ्स वे हूँ जैमें
ब مختلف ایج سیم ورٹائسز کے جو ادا کنیکٹ کرے means in which multi ages are allowed more than one جی سر two vertices ٹھیک ہے نا چاہے تو graphs that may have multiple ages connecting the same vertices are called multi graphs بس ہن تھیوری میں ایسی تھی ب اہم شیوں ہیں ہکڑی ایکڑو سمپل گراف ہے بیو یو ملٹی گراف After that, हाणे ही मल्टी ग्राफ जो हिकिड़ो तव्हांजे साम्हूं स्ट्रक्चर फॉर्म थियल आहे हाणे ॾिसो हुन में छा आयो टू वर्टाइसिस कनेक्ट हैविंग ओनली वन एज इन प्रीवियस ग्राफ छा आयो टू वर्टाइसिस हैविंग ओनली वन एज लाइक दिस दैट दैट वन हाणे हे ॾिसो ही वर्टेक्स आहे हिन जे विच में वन आहे वन वन एजिस आर देयर कोई बि अहिड़ा वर्टाइसिस न हुया जिन्हनि जे विच में मल्टी एजिस अलाउड हुजनि हीअं करे न हुयो And the multi edges are allowed, that is multi graph. The sample of multi graph is written in front of you. He is a multiple graph. Means, bin vertex, which means more than one edge is allowed. After that, in a graph, ka po, in a mathe mein tree bhi ka type hui cha. ट्री टाइप तो न हुई ना कोई सिंपल और मल्टीपल का सिवा नो सर ओके हाने अचो हेट हाने एकडो थर्ड आ हाने ही पढ़ो समटाइम्स द कम्युनिकेशन लिंक कनेक्ट्स द डेटा सेंटर विथ इटसेल्फ हाने फर्स्ट में चायो ओनली वर्टेक्स टू वर्टेक्स वन एज सेकंड में आयो वर्टेक्स टू वर्टेक्स मोर देन वन एजेस हाने आ वर्टेक्स कनेक्टेड टू इटसेल्फ डज मीन दैट व्हाट लूप If loop is allowed, perhaps a feedback loop for diagnostic purposes, such a network is illustrated in figure number 3. To haane hina mein diso, vertex is also connected to itself. Loops are there. Means multiple edges are there along with loops. A vertex is connected with itself also. These types of graphs are also there. So after this, हाणे हिन में थो चए नीड टू इंक्लूड एजिस दैट कनेक्ट अ वर्टेक्स टू इटसेल्फ सच एजिस आर कॉल्ड लूप्स एंड समटाइम्स वी मे इवन हैव मोर देन वन लूप एट अ वर्टेक्स ग्राफ्स दैट मे इंक्लूड लूप्स एंड पॉसिबली मल्टीपल एजिस कनेक्टिंग द सेम पेयर ऑफ वर्टाइसिस और अ वर्टेक्स टू इटसेल्फ are called zograph era graphs jame multiple edges bhi hojan and loops bhi hojan this is third type of graph and this one is said to be zograph clear hai sabni ke yes sir simple graph sir you repeat kar sir ek chakkar to include edges that connect a vertex to itself such edges are called loops mana vertex jeko pende paan ke connect kare like this one जेको पंहिंजे पाण खे कनेक्ट करे दैट इज व्हाट द लूप समटाइम्स वी मे इवन हैव मोर देन वन लूप एट अ वर्टेक्स कॾहिं कॾहिं असां वटि हिकिड़े लूप ते हिकिड़े वर्टेक्स ते मोर देन वन लूप बि थी सघनि था ग्राफ्स दैट मे इंक्लूड लूप्स अहिड़ा ग्राफ जिन्हनि में लूप्स हुजनि पॉसिबली मल्टीपल एजिस हुजनि कनेक्टिंग द सेम पेयर ऑफ वर्टाइसिस और अ वर्टेक्स टू इटसेल्फ आर कॉल्ड ज़ेडोग्राफ सिंपली मल्टीपल एजिस बि हुजनि ऐं उन खां पोइ लूप्स बि हुजनि इफ दीस थ्री थिंग्स आर देयर दैट इज कॉल्ड ज़ेडोग्राफ ठीक आहे तव्हां खे सर क्लियर आहे सर हाणे मतलबु आहे सो फार द ग्राफ्स वी हैव इंट्रोड्यूस्ड आर अनडायरेक्टेड ग्राफ्स हाणे हिननि में ॾिसो कंहिं बि एज खे को पर्टिक्यूलर डायरेक्शन मथे न हुई हुई डायरेक्शन हिननि में ॾिसो कोई बि डायरेक्शन फुल ग्राफ मथे हुयो हुन में न हुई दिस इज मल्टीपल ग्राफ न हुई ऐं हीउ जेको थर्ड ज़ेडोग्राफ हुयो इन में बि डायरेक्शन कोई बि न हुई एरो वॉज नॉट अवेलेबल देयर सो दीज आर अनडायरेक्टेड ग्राफ्स दीज आर सेड टू बी अनडायरेक्टेड ग्राफ हाणे हीअ शइ माइंड में रखिजो दिस फोर पॉइंट वी हैव डिस्कस्ड सिंपल मल्टीपल ज़ेडोग्राफ नाउ दिस इज अनडायरेक्टेड ग्राफ आफ्टर दैट देयर एजिस आर ऑल्सो सेड टू बी अनडायरेक्टेड
However, to construct a graph model, we may find it necessary to assign directions. कदे ये थिंदो आ त जदे असा ग्राफ फॉर्म कंदा हूं त पर्टिकुलरली असा के डायरेक्शन बुधायनो हुंदी आ त चिकागो टू वाशिंगटन ना है वाशिंगटन टू चिकागो ना है जेको मथे सैंपल होयो त जदे असा के डायरेक्शंस मेंशन करनी पवन दैट इज सेड टू बी डायरेक्टेड ग्राफ उने के छा चबो डायरेक्टेड ग्राफ क्लियर आ समझ यस सर जी सर क्लियर आ असा वट देखो चला हन मा असा चई था सगो सैन फ्रांसिस्को टू सैन फ्रांसिस्को टू डेनवर इयो भी चई था सगो डेनवर टू सैन फ्रांसिस्को बिकॉज़ अ पर्टिकुलर डायरेक्शन इज नॉट मेंशन इन दिस ग्राफ दैट इज व्हाई बट इफ देयर इज रिस्ट्रिक्शन दैट देयर इज सैन फ्रांसिस्को टू डेनवर ओनली नॉट फ्रॉम डेनवर टू सैन फ्रांसिस्को सो हाउ वी कैन डू दिस बाय गिविंग डायरेक्शन बाय एरो That type of graphs are said to be the directed graphs. Unhe ka poa, a directed graph, the other name of this graph is digraph with particular direction. Same thing is there, vertices and edges are there. Consists of a non-empty set of vertices V and a set of directed edges. Directed edges means there must be a particular direction. Directed edges are also said to be arcs. Indicated by this E, each directed edge is associated with an ordered pair of vertices. Ordered pair of vertices does mean this is A, and this from this A to this B, ordered pair of vertices. Like you can write that A and B, ordered pair of vertices from A to B. After that, The directed edge associated with the ordered pair U V is said to start at U and end at V. ये मान लिखियो from A to B मतलब इन्हें जो first point जेको होंदो that is A from B because there is a particular direction so we will write like A from A to B. Same thing is written there if you name this one U and name this one V so we will write this one in ordered pair from U to V means start point is A from A to V. We cannot say that from V to A because a particular direction is mentioned in graph. Simple thing is there. उने का वो ही जगह theory ताज़े सामु लिखेला इन्हें क्या करो दफो deeply पढ़ो शागास. Up to this. पढ़ी बन्जो पोए मार girls का पूछा तो इन्हें में छा लिखेला शाबास. शाबाश शाबाश
रिजवान ये कहे पढ़ने को कहा है मैंने ये वाला सारा ऊपर एक्सप्लेन किया है, अब इसकी डिस्क्रिप्शन पढ़ने को कहा है। ओके ताहिर, समझ थी पुत्र? समझ थी हो? ओके जी, यस यस लारेब, आप बताएं What is simple directed graph? सर जहाँ पे ना कोई लूप्स भी ना हो और मल्टीपल डायरेक्टेड एजेस ना हो वो सिंपल डायरेक्टेड ग्राफ होंगे। मल्टीपल डायरेक्टेड ग्राफ उमेर यस उमेर सर मल्टीपल डायरेक्टेड ग्राफ्स मल्टीपल डायरेक्टेड ग्राफ में बाय मुख्तलिफ एजेस जे के ना सेम वर्टाइसेस बिन के कनेक्ट कन पाण में आई उन्हें बिन जे ए टू बी डायरेक्शन हो जे ए बी टू ए डायरेक्शन हो जे जरूरी है तो ए टू बी हो जे सर जरूरी ना है पर मेंशन होदो त डायरेक्टेड में मेंशन होदी डायरेक्शन त ए गा बी आ जा बी खा ए आ मतलब ठीक आ ए बी गाली इन में लूप्स हलो होंगा नो सर समझ ताहिर लूप्स हलो होंगा इन में सर डायरेक्टेड ग्राफ में सर लूप हलो डायरेक्टेड ग्राफ में डायरेक्टेड में लूप हलो सर इस्माइल इस्माइल किन्हीं ने इस्माइल देखे रिस्पांस ना दिया मैं उनके आने रिमूव कर दो विंडो में ते ऑन करे हूँ हल्ला था वंजन स्टूडेंट्स सर मां बुधा सर सब सर इन में स्टेन तो जे डायरेक्टेड ग्राफ होगा डायरेक्टेड ग्राफ में डायरेक्शनल एजेस हो जन ये मतलब डायरेक्शन मालूम थे तो केडी वर्टाइस का एज निकले दी है केडी वर्टाइस से एंड दी थे ये सर मतलब यू टू वी डायरेक्शन हो जे ए उन में लूप्स भी अलोंग है सर इन के पास है डायरेक्टेड ग्राफ उनमें ऐसा है कि तो ने सिंपल डायरेक्टेड ग्राफ इन मल्टीपल डायरेक्टेड ग्राफ सिंपल डायरेक्टेड ग्राफ में ये होते हैं मल्टीपल एजेस नो जन मतलब जस्ट लाइक ये तो मल्टीपल पर एजेस वो उनमें न मौजूद हो जाने जिके भाई एक ही डायरेक्शन में वाले का पर फॉर एग्जांपल एक एज थी वाले सर यू टू वी ठीक है तो उते भी एज न हो जन कपे यू टू वी वो वी टू यू भली हो जे यू टू वी न हो जे बेर तो उनके साथ जो सिंपल डायरेक्टेड ग्राफ है मल्टीपल डायरेक्टेड ग्राफ में सर मल्टीपल डायरेक्शनल एजेस होंगे मतलब मोर देन वन एज एक ही डायरेक्शन में वाले उनके सर मल्टीपल डायरेक्टेड एजेस जो ना है बिनी में सर लूप सर होना है उनका हेलो नहीं होगा बिनी में डायरेक्टेड में लूप्स होगा बाकी मल्टी डायरेक्टेड में होना
हां तायर मल्टीपल सर लूप्स तो मना जी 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 सर लूप्स डायरेक्ट सर लूप्स तो उते होना ना मतलब देखो तो एक सागी वर्ड है टेक्स्ट पे मना उन्हें डायरेक्शन हो जे तो मना वो पंज पान दे तो करे तो उते मना इन में मुझे ख्याल आसा लूप्स डायरेक्टेड ग्राम में तो लूप हलो होंदो हाने ए टू ए लूप चलो ना सिंपल डायरेक्टेड में ना होंदो सर ना होंदो कि मल्टीपल डायरेक्टेड में सर सिंपल में ना कौन में भी ना होंदो जी सिंपल डायरेक्टेड ग्राम में देखो सो लूप हलो ना कौन में भी ना होंदो मल्टीपल में वो मल्टीपल मल्टीपल में आया सर मल्टीपल में तो थींदो ना मथे मल्टीपल ग्राफ्स भी तो डठो ना ता जी सर या मल्टीपल में भी ना होंदो छ तो मल्टीपल में ना होयो जेडो ग्राफ में होयो सर वो जेडो ग्राफ में होयो इन में एक और देओ होंदो डायरेक्टेड जेडो ग्राफ उन में लूप चलो होंदो सर अरे इन में मथे फिगर में ये दिसतो आयो सर इन में लिखियल तो सर ये दिसतो ता सब का क्वेश्चन क्लियर थी वेला सिंपल ग्राफ डायरेक्टेड होंदो आ इन में डायरेक्शन ना होंदी आ मल्टीपल एजेस अलो ना होंदियो अन लूप्स भी अलो ना हन होंदा यस सर मल्टी ग्राफ में मल्टी ग्राफ भी अनडायरेक्टेड में मल्टीपल एजेस अलो होंदियो अन पर लूप्स अलो ना हन होंदा मल्टीपल डायरेक्टेड में भी मतलब लूप ता जा अलो आई थिंक ना होंदा हने दिसो की है जेडो ग्राफ अनडायरेक्टेड में जो मल्टीपल एजेस भी अलो वन लूप्स भी अलो वन अचो सिंपल डायरेक्टेड जो हाँ पे पढ़ो वो डायरेक्ट डायरेक्शन उनमें होंगी मल्टीपल एजेस नाइन होंदियों लूप्स भी नाइन होंगे डायरेक्टेड मल्टीग्राफ में डायरेक्शन होंदियों लूप्स होंदन इन में मतलब मल्टीपल एजेस भी होंदियों लूप्स भी होंदन माना होदे जेडोग्राफ में होंदन हेडे डायरेक्टेड मल्टीग्राफ में लूप्स हलो वन उन्हें का पुआ कुछ एजेस में ता जो डायरेक्शंस होंदी कुछ में ता जो डायरेक्शंस ना होंदी मतलब हते ता जी डायरेक्शन आए तो हनन में ता जी डायरेक्शन ना है मिक्स्ड ग्राफ डायरेक्टेड एंड अनडायरेक्टेड जो कॉम्बिनेशन इन में भी ता जा लूप्स भी अलो वन है एजेस भी अलो वन हाने सबनी के क्लियर थियो यस सर माना मल इन में डायरेक्टेड डायरेक्शन वाले मल्टीग्राफ में लूप्स भी थी सकंदा बतियो ये चार्ट ता के माइंड में रखनो सर सर डा ए जो मिक्स ग्राफ आ पो माने के जाए ते डायरेक्शन होदी ए अद ते न होदी ग्राफ इन जो को ठांदो डायरेक्टेड एंड डायरेक्टेड मतलब लाइक ए टू बी आ हते ता जी डायरेक्शन आ है पर लाइक दिस बे पास दिन होदी में डायरेक्शन ना होदी दिस इज कॉल्ड यस सर ठीक आ सर ता जा लूप्स भी थी सकंदा description here, for some models we need a graph where some edges are undirected while others are directed ya ta jo question ta je mein kuch mein edges mein direction hundi ya kuch undirected hundi hun ta inen ke asa chunda mixed graph theek hai na yasir yes sir mixed graph might be used to model a computer network containing links that operate in both direction and other links that operate only in one direction This terminology for the various types of graphs is summarized in table number 1. Table number 1 में सब कुछ मिले लो हाँ हिन में कुछ because of the हाँ हिन के पढ़ो are the edges of the graph undirected or directed or both? If the graph is undirected, are multiple edges present that connect the same pair of vertices? If the graph is directed, are multiple directed edges present? Are loops present? Answering each question helps us understand graphs. It is less important to remember the particular. And hena theory ke padhi po hena questions the answers le. Shabas. Shabas. ये मथी टेबल भी माइंड में रखी करे इन थ्योरी के पढ़ी वन एक दफो
when only graph term is used, this term is refer only to undirected graphs. Sir, yes, edges by 37 undirectedly and directedly. B mein to chahiye if the graph is undirected, jekare direction na hai. अच्छा मल्टीपल एजेस प्रेजेंट थी सगन थी वर्टाइसेस के कनेक्ट करण जे लाए रिजवान हो सकती है माजीशान सर सर बुक तो बोलियो साचियो नेट डिस्कनेक्ट थियो आणे आवाज सही पियो छे तम यस सर यस सर Adishan, if the graph is undirected, multiple edges present that connect the same pair of vertices. In undirected graph, is it possible? Sir, what is it? So in undirected graph, multiple edges are allowed or not? Yes, sir, allowed. Sir? Yes, sir. Allowed. Yes, sir. Allowed. Multi-graph. Yes, sir. Allowed. Multi-graph. If the graph is directed, multiple directed edges are present. Directed graph mein aayen. Yes, sir. Multi-graph mein simple mein aayen. Yes, sir. Inna mein present. Yes, sir. Are loops present? Yes, sir. ये शामे दो चे directed में या undirected में? उतने ही पढ़ो न था चाहता। If the graph is directed, multiple directed edges are present. और हिने सर ना जेको third बार वो शाज लाये दो ची directed लाये undirected ना। Undirected में तो सिर्फ z दो में तो सिर्फ जेडो ग्राफ में ना बुदो ना आर लूप्स प्रेजेंट आने हिने जो को पर्टिकुलर न तो अनडायरेक्टेड जेडो ग्राफ में थींदा डायरेक्टेड में ताजा सिंपल में न थींदा और डायरेक्टेड में ताजा मल्टी में थींदा मिक्स्ड में ताजा थींदा बस लूप्स इनन में अलो थींदा जर्नली पूछे तो केड़न केड़न में थींदा ठीक है जीशान यस सर नाउ ग्राफ मॉडल्स अने थ्योरी या डिस्क्रिप्शंस अन ये ना के पढ़नी वन अने ग्राफ्स काथे काथे यूज थी सगन था ग्राफ्स आर यूज्ड इन वाइड वैरायटी ऑफ मॉडल्स We begin this section by describing how to construct graph models of communication networks. जेको तां पहिरियां example ॾिठा linking data centers उन cities जेके हुया. We will complete this section by describing some diverse graph models for some interesting applications and so on. Chapter 9, 11.
social networks graphs are extensively and yeah, social networks graphs are extensively used to model social structure based on different kinds of relationships between people or groups of people. These social structures and graphs that represent them are known as social graphs. Social graph chai, graphs are extensively used to model social structures based on different kinds of relationship between peoples or groups of peoples. These social structures and the graphs that represent them are social networks. ठीक आता है? Means peoples ये विच में या groups of peoples ये विच में जेको relationship था इन्हें में display कंदो show कंदो that is coming in era of social networks. In these graphs, graph models, individuals or organizations are represented by vertices. माना जेके organizations हैं वे तांजु vertices ठहरे relationships between individuals or organizations are represented by edges हाँ ने मानों जे विच में आउ organizations जे विच में individuals हैं organizations से विच में जेके होंगे that is what edges the study of social networks is an extremely active multidisciplinary area and many different types of relationships between people have been matlab jeke organization two organization link kandao that will become your vertices aur koi individual aaye ke organization jo unan je vich mein jeke relations hunda hai organization je vich mein relation hunda that will be displayed through what edges clear hai samajh अरियो थोड़ो रिपीट का जो कि माना सिंगल एजेस अरे हेले देखो मैं तो चाहे इन दिस ग्राफ्स इंडिविजुअल्स और ऑर्गेनाइजेशंस आर रिप्रेजेंटेड बाय वर्टाइसेस माना जेकडे इंडिविजुअल्स से विच में ता रिलेशन कयो था पया मतलब कोई भी एकड़ो इंडिविजुअल आ लाइक ए या बी आ या सेम ऑर्गेनाइजेशन आ एकड़ी ऑर्गेनाइजेशन ए या बी आ इनन जे विच में जेके रिलेशंस हुंदा दैट विल बी व्हाट थ्रू वर्टाइसेस after have man three organizations and unhe kha po to chahe relationships between organizations and a and b je individuals je vich mein ya organizations je vich mein je ko relation hundo a and b organization je vich mein that will be edge a and c je vich mein aaye relation in an organizations je vich mein c and b mein aaye that is edge theek hai na man hi je ke points and vertices and these are organizations je kare organizations jo रिलेशन मेंशन करणो आ या वरी इंडिविजुअल्स सन ए बी सी और इनन जे विच में जे के रिलेशन ठांदो दैट इज थ्रू एजेस ठीक आ सर जी सखर आईडिया शालकी फासिन यूनिवर्सिटी या ए बी सी दीज आर ऑर्गेनाइजेशन हाने इनन जे विच में के उनन जे प्रोजेक्ट्स ते के जे विच में रिलेशन आ माने ए और सी जे विच में आ ए और बी जे विच में आ लाइक दिस थ्रू एजेस वी विल कनेक्ट गाल सागी आ सिर्फ एप्लीकेशन जे थ्रू समझाए थे ठीक आ समझ ताहिर यस सर क्लियर यस पॉइंट्स आर ऑर्गेनाइजेशंस रिजवान मेथड्स आर गिवन देयर लाइक जैना लीला और है पॉल ये सब ताजा ऑर्गेनाइजेशंस हैं केजे विच में रिलेशन आ यो सजो लिखेला एकड़ो ग्राफ ठयला एक्वेंटेंसशिप ग्राफ और इन्फ्लुएंस ग्राफ हन ये छाउना ये सिंपल मल्टाई और ये ता डायरेक्टेड अनडायरेक्टेड जेडोग्राफ ये सब देखा और हे बब बयान एक्वेंटेंसशिप ग्राफ और इन्फ्लुएंस ग्राफ और हे एक्वेंटेंसशिप ग्राफ जो डिस्क्रिप्शन है ता जे सामने लिखला ये पढ़ो भी है एक्सप्लेन भी कयो छा लिखला शाबाश नहीं मैं आज पढ़ा दूंगी दे दो एक
acquainted मतलब वाकिफ अग में सिर्फ यो हिकड़ो पोवरी अगते डालो अग में सिर्फ यो हिकड़ो पढ़ो बस कहता है यासिर पढ़ी हो यासिर yes, समझ सर हिन में अक्वाइंटेंसशिप जेको ग्राफ आ वो अचे तो समझ में बाकी जेको फ्रेंडशिप और ग्राफ वो लाए उन्हें में समझ में सही तो न तो अचे ताले शायद अचे ना है मैं एक्सप्लेन कर हां कहो भले सर मैं चाहे तो तुम्हें के टुकड़ो अगर फ्रेंड्स एंड पार्ट में तो उन दी फ्रेंडशिप असन के के खबर पे उन ला ऐसा एक ग्राफ ड्रा करना हो एक सिंगल पर्सन जको वो वर्टेक्स वर्टेक्स आ जदी उन जो बीच में रिलेशन खबर पंदी तो उन के ऐसा एज से मेजर करना तो उन के बारे में तो इनमें चाहे तो इसके उन जी फ्रेंडशिप पार्ट में केतरी आ इन के बारे में ग्राफ लो सही जैसे ताम बताओ सर इनमें यो ही मानु है उन जी बीच में जो कनेक्शन ना उनके चेक करन लाए देनम था हिकड़ो जो सिंगल मानु तो उन जी का पर्सन जो दी उन्हें के ऐसा वर्टेक्स चमदा सी आई हिन में ऐसा अनडायरेक्टेड एज यूज कंदा सी बिन मानु जी कनेक्शन के चेक करन लाए आई हिन में मल्टीपल जो का एज आई मल्टीपल लूप्स जो कैन वे यूज ना थी था यस ताहिर जी सर सर इन में तो के जो का सो पर्संस जे के नी वे वर्टाइसेस एन वे पर्संस जे का फ्रेंडशिप आनी उने लिंक के ते तो एजेस एन
फॉर एग्जांपल एक लो पर्सन आप भी पर्सन भी दोस्त था तो मैं के लिंक तो कराए पण में उन लिंक के तो एजेस आ हुआ इनमें के तो मल्टीपल मल्टीपल एजेस इन करना है जो तो एकलो दो एकलो मैं दोस्त हैं पण में तो उन्हें हिकी एक ही नहीं तो बाय एजेस तो समझता कर जानो इनमें लूप्स भी अलो ना है जो तो एक दो एकलो मानो पांचे पण जो दोस्त ना है इन करने में लूप भी अलो का सिंपल ग्राफ ठाइंदा सी में जो फ्रेंडशिप जो सर तेरे उन्हें ग्राफ क्या था बस अरे हिंदी में ऐसा रे ना मैं एक लिखी पॉइंट भी कर ला था अगर जो करें दुनिया या मानव सजा खड़ा हो तो उन्हें जो सभी वर्टाइसेस ठाए हों तो उन्हें में जो के एजेस ठाए हों नहीं वो ट्रिलियंस में आ रही हैं एजेस जो ता हर हर को मना हर के लिए वाला कितनी लिंक्स हैं मानव का फ्रेंडशिप जी सर हाने अनडायरेक्टेड जडे भी होंदो आ इनजो मकसद ए टू बी बी टू ए बई थियो हाने हन में दसो जे कदे ए लीला ए पॉल पॉल जे के हन ही पाण में ए डन एक्वेंटेंसशिप आए या इन जी फ्रेंडशिप आ त लीला पॉल पॉल टू लीला बई एक बे जा है नो वन कामिनी टू जैन एंड जैन टू कामिनी हाने कामिनी कैन नेवर बी फ्रेंड ऑफ हरसेल्फ पेंजी दोस्त त नथी थी सके त इन जे लाए इन में लूप्स अलोन आए हाने दसो इन में दसो जने ता जो डायरेक्शन न होंदी आ मतलब लीला टू पॉल भी खणी था सको पॉल टू लीला भी खणी था सको बई एक बे जा फ्रेंड्स न इन जे लाए ये अनडायरेक्टेड न कोई पर्टिकुलर इए भला थी सके तो त लीला पॉल जी फ्रेंड आए जेकरे मा इते डायरेक्शन देई सका पर पॉल लीला जी फ्रेंड फ्रेंड ना इज इट पॉसिबल नो सर दैट इज व्हाई डायरेक्शन इज नॉट मेंशनड हियर दिस इज कॉल्ड इन में ता जो ये इयो ही ग्राफ ठंदो मतलब इन में ताजा मल्टीपल हो ये लूप्स अलो न हुंदा और मल्टीपल भी शो न कंदो सिंपली मतलब बोथ डायरेक्शन इन में ताजा अंडरस्टूड आइन आफ्टर दैट ताजो फ्रेंडशिप इन्फ्लुएंस ग्राफ इन में इन्फ्लुएंस में हिकड़ो ताजी डायरेक्शन नेसेसरी आ अन इन्फ्लुएंस ग्राफ ता अन ही ग्राफ ता पान भी एक्वेंटेंसशिप ठाए सको ता ता पेजे क्लास जो भी ठाए सको ता गर्ल्स जो बॉयज जो ता पान में ठाए सको ता गर्ल्स गर्ल्स सा बॉय मतलब इन जो इने ही थिंदो मतलब इन जी फ्रेंडशिप जे करे हनन जी ना ए ओ बी जी त छडे दो ए जी बी सा ना है त अंडरस्टूड आ बी जी ए सा भी न थिंदी सी जी ए सा फ्रेंडशिप आ त इने ही थिंदी लाइक दिस इज रिलेशनशिप किला ग्राफ यू कैन से दैट यासर ओके यस सर नाउ इन्फ्लुएंस ग्राफ हाने इन्फ्लुएंस ता के खबर आ छाए असर अंदाज थन इन्फ्लुएंस ग्राफ अने इन्फ्लुएंस ग्राफ छा हुंदो आ नाउ ट्राई टू रीड अने जेके स्टूडेंट बिल्कुल भी रिस्पोंस न था देन उनन के मा अटेंडेंस न दिनम ना मैसेज में रिस्पोंस था देन चैट में न इते रिस्पोंस था देन सिर्फ पंच स्टूडेंट्स न जेके आंसर कन था जार यस ईशान इन्फ्लुएंस ग्राफ सर अने पढाऊ ने के पढू शाबाश सर मा बुदे इन्फ्लुएंस ग्राफ छा हुंदो आ मिनट पढ़ी वठन थोड़ो तां भी बीहर खड़ी वेठो Very easy graph, Shabazz. Sir. जी निशान yes. सर इन में इन्फ्लुएंस ग्राफ में चे तो माना एक पर्सन आ उनके वर्टेक्स नजर कयो
माना वो बेन पर्सन के इन्फ्लुएंस करे तो सके पर पंजो पान के इन्फ्लुएंस न तो करे सके ठीक है त इन में माना लूप्स अलोना आई एक पर्सन जेको ना माना बेन के इन्फ्लुएंस करे तो सके उने के असा माना डायरेक्शन यो डायरेक्ट ग्राफ आउन सा शो करना है अब्दुल समद सर मां डिफाइन क्या सर इन में ये त मतलब कुछ मानू बेन जी थिंकिंग मां असर अंदाज थींदा आहिनि पर उहे पंहिंजी पाण मां ई असर अंदाज न थींदा आहिनि उनखे इंफ्लुएंस ग्राफ चइबो आहे ऐं उन में लूप बि न हूंदो आहे ऐं इन में ईच पर्सन ऑफ द ग्रुप जेको आहे उनखे असां रिप्रेजेंट करे सघंदा आहियूं वर्टेक्स सां इंफ्लुएंस हमेशह असर अंदाज थियण माण्हू मतलब मतलब हाँ इन्फ्लुएंस करे थी इन्फ्लुएंस करे ठीक ब्रियन फ्रेड हाँ में मल्टीपल एजेस अलाउड या ना जी सर अलाउड है नो सर मल्टीपल डायरेक्टर एजेस नहीं ना नो मल्टीपल एजेस आई नॉट अलाउड व्हाई नॉट अलाउड यस अमजद तुम भी आए हो छा जी सर सर मल्टीपल एजेस एन करे अलाउ ना एन त मतलब सर जी सर मल्टीपल एजेस एन करे अलाउ ना एन त एक मानु एट अ टाइम मतलब एकड़ी के इन्फ्लुएंस करे सके तो हां जी सर वन टाइम इन्फ्लुएंस जी सर दिक द फो वरी बे द फो इन्फ्लुएंस इन द थिंग इन द इन्फ्लुएंस इन द ब्रेन ते सर आवाज क्लियर न थोरे तां मल्टीपल डायरेक्टली बेसिस आपको बार के सर बिरयानी जी कुछ एक दो हो गया बबल चक्कर तो नहीं दिया नहीं यस सर एट अ टाइम मतलब एक दम हुई एट अ टाइम मतलब एक दफो इन्फ्लुएंस कर दिया अरे बैकग्राउंड म्यूजिक भी बंद करायो कुछ समझ ही न तो छ सर इन्फ्लुएंस ऑर्गेनाइजेशन जो इन्फ्लुएंस समझायो हाई रैंक वारो लोअर रैंक ते इन्फ्लुएंस करे दो सके रे उने का पो कोलैबोरेशन ग्राफ अ कोलैबोरेशन ग्राफ व्हाट इज कोलैबोरेशन ग्राफ नाउ रीड दिस इन जो सैंपल भी होंदो नाउ व्हाट इज कोलैबोरेशन ग्राफ ग्राफ्स या टाइप्स थव सिर्फ ता के माइंड में रखना इन जा क्वेश्चंस भी ये ही थव मतलब हन मा डायरेक्टेड ग्राफ ठायो हन जो ता एक्वेंटेंसशिप ठायो हन जो ता हेठायो इन्फ्लुएंस ग्राफ ठायो ये प्रॉपर्टीज ता के माइंड में होंगी तो मल्टीपल हन में अलो ना है हन में ता जो सिंपल ग्राफ ठांदो बस ये ता के अनडायरेक्टेड ठांदो एक्वेंटेंसशिप में ये से ता के माइंड में रखियो नाउ रीड दिस कोलैबोरेशन ग्राफ नेटवर्क्स जो गालियो ने ये ता के समझ में अचन खपन समझे क्लियर आ जी सर क्लियर आ सर
सर मैं एक्सप्लेन क्या सर ने ग्राफ में पार्टिसिपेशन जी मींस के गाल दियाले त मींस के एक एक्टर जो गिराए त उन के रिप्रेजेंट कर वने एक वर्टेक्स अच्छा वो जी मूवी में कम करे या वो जी मूवी में कम करे सब गाल सगी या इन्हें लूप्स वगैरह लो नाइन ना मल्टीपल एजेस अनडायरेक्टेड में एजेस यूज हैं सही है सर सो मैं पढ़ियो यासिर तां बुधायो सर इनके असा ये चई सबंदा कोलैबोरेशन ग्रुप के जी मिसाल तो रहने मैथ जा मा टीचर आयो अवां जा बटे ब्या मैथ जा टीचर होजन एक बे कोलैबोरेट करी अवां सब्जेक्ट अगते वदांदा इन में आने लूप इन करे लुनाए तवा पानी पांच सात कोलैबोरेट न कंदो न ताके अगियो मतलब एकडो असिस्टेंट खपे या एडो के ता के सीनियर खपे जे दी कोलैबोरेशन सा अवां हर कोर्स के अगते वदांदा इन में एक्टर्स भी ये एग्जांपल दिनी में अवेलेबल एक्टर्स जी एक्टर्स जी के नन का भी टीवी पर दान या मूवी पर दान एक बे सा कोलैबोरेट कंदा है उन जे रिलेशन होदी आ पोई उन जी फिल्म वगैरह ठांदी आ टीवी ठांदी यो सजो इन में बस मतलब लिखियो वे इस वीर ने एक करे और सर कोलैबोरेशन ग्राफ सिंपल ग्राफ होता है जे में एजेस टेकन हुए अनडायरेक्टेडली कनेक्ट होता है ऐसा सर इन में लूप्स या मल्टीपल एजेस बिनाइन होता है जो के वर्टाइसेस हैं उन्हें कैसा शो करना मींस पीपल एज वर्टाइसेस अने ये सब थ्योरी वगैरह पढ़न जो जेको मेन थीम आ वो छाए कैन यू टेल मी कैन एनीवन टेल मी अमजद जी सर सर कोलैबोरेशन ग्राफ मतलब जने असा ब मतलब ब के भी एक्टर्स इन हॉलीवुड जाए बॉलीवुड जाए या ब टीचर्स इन जकरे वे भाई गड पढ़ान था सर त जे वे पान में कोलैबोरेट कंदा है स्टूडेंट से गड पढ़ेदा जे सर एक्टर हुंदा ब उनन जी पान में मतलब अंडरस्टैंडिंग हुंदी है वो कोलैबोरेट करे एक ही मूवी में मतलब सुठे तरीके से गड कम करे सकंदा ए वे पांजो पान सा मतलब अंडरस्टैंडिंग नथो करे सके त करे इन में मल्टीपल लूप्स सॉरी लूप्स अलोन नाइन हुंदा सही हाँ ये जेके भी ता ट्रेनिंग वगैरह डिस्कस कयो था पे इते ताके क्लियर भी थन जो पयो वो इन जे करे हर ग्राफ जी ताके इया शे माइंड में होजे जे करे कोलैबोरेशन ठाइंदो तो इन में ताके मेन जेको थीम आ लूप्स एंड मल्टीपल एजेस न हुंदो मुझे कदे एक्वेंटिसशिप आ या हुआ इन में ही शयो आ नी न हुंदी इन में लूप्स हुंदा माने ये थ्योरी तो यो मकसद आ हाने जे करे मा ताके एकडो डेटा देई तो छड्या स्टूडेंट्स जो टीचर्स सा या वरी काई भी गाल देई तो छड्या कोलैबोरेशन जी तब ताके चवा इन जो ग्राफ ड्रा कयो मतलब हाने ताके माइंड में हुंदो जे ताके कोलैबोरेशन ठाणो आ या इन्फ्लुएंस ठाणो आ ता हाने ताके हुंदो तो इन में मल्टीपल एजेस असा के देई न था सको मान हर उन थ्योरी में ताके ये पॉइंट्स याद रखनी है ठीक है ना जीशान यस सर मना ऐसे रियल लाइफ एग्जांपल्स हैं रियल लाइफ एग्जांपल्स हैं आगे तो जो एक्सरसाइज है वो भी ये ही याद है ड्रा ग्राफ माना उनमें ताके डेटा मिलेला दिस सिटी टू दैट सिटी इन सिटीज के बीच में रिलेशन ठायो और ताके क्वेश्चन यो है द अनडायरेक्टेड ग्राफ ठाए देखारियो या वरी जेडो ग्राफ ठाए देखारियो है चार सिटीज इन में हाने ता जेडो ग्राफ किए ठाइंदो ता सबनी सिटीज के पाण में लिंक करे छरिंदो हाने उनमें यो है ताके माइंड में तो इन में लूप भी हलो आ माना जेको जेकर चिकागो है तो चिकागो चिकागो से लिंक थी सके तो ता उते लूप देई था सको जेडो ग्राफ में ताके खबर आ मोर देन वन लूप अकर थी सके तो ता हर सिटी के लूप भी देई था सको ठीक है ने माना इयो मेन थीम आ सजी थ्योरी जो जेकर उनमें ताके चाहूं था तो कोलैबोरेशन ग्राफ फॉर्म कयो कुछ उन जो ऑर्गेनाइजेशंस जो या जेके उन जो एम्प्लॉइज हैं उनन जो उनमें ताके खबर हो तो इन में असा लूप न था देई सको इन्फ्लुएंस आ तो इन्फ्लुएंस टू मींस अथॉरिटीज थिंदो मेन टू मेन इन्फ्लुएंस न थिंदो माना ये शयन वन बस क्लियर है ना ताहिर Yes, sir. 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 Yes, sir.
अज तांके सिर्फ इत्ते ही एतरी चूरी था पढ़ायूं अज तांके पो खणी एक्सरसाइज न दिंगा से एक्सरसाइज तो कनी नेक्स्ट क्लास में गड करना से मेहरबानी सर शाबाश शाबाश समत कार्य ले आओ समत शाबाश शाबाश कॉल आई मल्टीपल इन जे करे त मींस के एट अ टाइम असा बिन नेटवर्क ते गल सको त जे त लाई सारा प्लेटफार्म मैनेज कर स सही आ यस यस कंप्लीटेड सर इन में लूप्स अलो नो दान चाहे कि मानु पान के कॉल ना तो कर सके जी सर मल्टीपल एजेंट सर आई थिंक वे अलो ऑडियो छाकांड अस कॉन्फ्रेंस कॉल के कना हो मल्टीपल एजेंट अलो अलाउ होंगे अच्छा लूप्स अलो सर जे त मींस के तायो आणे असा सा कनेक्ट बिठाओ जूम ते एट अ टाइम हिक नेटवर्क सा सब जणन हकी ना कनेक्ट थी सगो सर एकरी बी गाल ते त मल्टीपल डायरेक्टेड ग्राफ लिखेला त वो यूज सीधा कॉल ग्राफ में तब वो मल्टीपल डायरेक्टेड ग्राफ में तो सर लूप भी अलोन है hmm.
सर ये मशीन सर ईशान सर इन में लूप किए थी दो असा पांच पाने के फोन की था करे सो पर नंबर हो जन इकड़े टाइम बे पांच बे नंबर से कॉल क्यों लूप जो मकसद है करे दो सच ना पांच वो द वर्टाइसेस अलग अलग थे नहीं हां ना मैसेज तो करे दो सच ना पांच नंबर दे तो वो मैसेज ग्राफ थी दो कॉल ग्राफ ना कदी ट्राई ना किया पर मैसेज पांच नंबर से करे देतो है सही ग्राफ दिए कॉल ग्राफ को दे लो वो ईद मुबारक वारो भली मोकल पर एक काल ग्राफ मैसेज एकली एकली बीबी असर त अगर करे एकली काल अस दी हले दी नहीं एक नेटवर्क ते दोना को अस अस जा सिग्नल ब्लॉक के रन उस जा सिग्नल उमे दी वे ना बी काल अस नती जी दे इधर जैसे ही वकट के दे मल्टीपल डायरेक्शन भी दे सर के दे मल्टीपल एजेस भी दे लोग के दी अंदर रेड टाइम सले कॉल तो कर सका उन्हीं जेम्स के व्हाट्सएप ते या Zoom ते अने गाला दे सका कॉन्फ्रेंस कॉल जो कभी आता है रे अरे टेलीफोन कॉल्स इन टेलीफोन टाइम कॉन्फ्रेंस कॉल भी थी इंडिया पर एकदम मान लो कि ता बचत कर कॉल शो कंदो साइलेंस हाने इन में तो एकड़ी वीडियो कॉल कंदा से एकड़ी ऑडियो कॉल कंदा से हाने इन में तो जो ग्राफ्स कैन बी यूज्ड टू मॉडल टेलीफोन कॉल्स मेड इन अ नेटवर्क सच एज अ लॉन्ग डिस्टेंस टेलीफोन नेटवर्क इन पर्टिकुलर अ डायरेक्टेड मल्टी ग्राफ कैन बी यूज्ड टू मॉडल कॉल्स वेयर ईच टेलीफोन नंबर इज रिप्रेजेंटेड बाय अ वर्टेक्स and each telephone call is represented by a directed edge okay the edge representing a call starts at the telephone number from which the call was made and ends at the telephone number to which the call was made the edge representing a call sahi hai jeko number call kare to ji ordered pair hoyo edge jeka hai a call starts at the telephone number from which the call was made and edge theka we need directed edges are there matlab from a ptcl to b ptcl call was made we need directed edges because the direction in which the call is made matters we need multiple directed edges because we want to represent each call made from a particular telephone number to a second number we need multiple directed edges sahi hai ikde number te call thi unne number ta be te bhi vani sake thi unne ta tre te bhi so multiple directed edges can be made a small telephone call graph is displayed in figure 8a representing even 7 telephone numbers this graph shows for instance that 3 calls have been made from mana hin ikde hi number ta diso मैंने हिकड़े ही नंबर था थ्री कॉल्स मेड टू दिस नंबर ट्रे कॉल्स तो थी सगन थी ना एंड टू इन द अदर डायरेक्शन बट हाँ है ना मैं तो चाहे थ्री कॉल्स हैव बीन मेड फ्रॉम दिस नंबर एंड टू इन द अदर डायरेक्शन के बे नंबर थे बट नो कॉल्स हैव बीन मेड फ्रॉम 732 दिस नंबर टू एनी ऑफ द अदर 6 नंबर्स एक्सेप्ट दिस वन when we care only whether there has been a call connecting two telephone numbers we use an undirected graph with an edge connecting telephone numbers when there has been a call between these numbers okay the version of the call graph is displayed in figure 8b call graphs that model actually calling activities can be huge For example, one call graph studied at AT&T which model calls during 20 days. And in this, in the graph, this is one graph. And this is one number. I mean, this number. And this number was one call. This number was one. B, B, this number was one. Very, in this number, one call was one.
हाँ दिसो ना इन में मल्टीपल एजेस तो थी सकन थी ना हाँ एक कॉल आई बी कॉल आई और हे एडे टी कॉल आई एडे हाँ इन नंबर तुम भी इन नंबर दे ब कॉल्स आई एडो एक कॉल्स आई मल्टीपल एजेस आर अलाउड पर इन में कोई भी लूप फॉर्म न तो थे कें नंबर की पान ती कॉल ना आई मतलब इन में लूप न तो थी सके छो तो पैं ही नंबर से कॉल न थी अची सके बाकी मल्टीपल एजेस आर अलाउड बस इन में यह शे माइंड में रखनी है छो तो एक ही नंबर तक टे कॉल्स एडे वही सकन थी मल्टीपल एजेस आर देयर और इन नंबर तक एडे एक कॉल आई सही है इन दिस वे इन में कन्फ्यूजन आ क्लियर आई हो तो लूप काथे भी फॉर्म न तो थे नो एनी नंबर हैज इट्स ऑन कॉल ठीक है ना तायर यस सर ठीक है यस सर क्लियर आई अभी ग्राफ असन रेट होनी न कन्फ्यूजन है ठीक है सॉफ्टवेयर डिजाइन जा तो ता पान माहिर आयो यो तो ता के बुधाण भी न खपे software design applications graph models are useful tools in the design of software we will briefly now software related all graphs are there parser program kada and he diso hena ke bhale thoro padhi vano ye I think last day ya hai shabas सर ओ चैट में समझ जो मैसेज माता के फॉरवर्ड कयो आयो थोड़ो पर जो सॉफ्टवेयर जा स्टूडेंट्स आयो जल्दी एक्सप्लेन कयो शाबाश पुट है जो लिखल है एग्जाम्पल सेवन सर जी निशान सर हन में सिंपली मना यो बुधा तो मना देखो प्रोग्राम हुंदा उन में डिफरेंट मॉड्यूल्स टाइल हुंदा है ए जेको मॉड्यूल डिपेंडेंसी ग्राफ आ यो मना एक ग्राफ आ जेको मना असा के अंडरस्टैंडिंग दीनवा तो मना ब डिफरेंट मॉड्यूल पाण में के इनडायरेक्ट दा गन ए सिर्फ इन में सिर्फ डायरेक्टेड एज हुंदी है एक मॉड्यूल सा बे मॉड्यूल ओके डायरेक्ट सिंपल सर जे कहंदी है सही पर सिंपल ग्राफ में डायरेक्शन ना होंदी या बट डायरेक्टेड एज इज सर जेको एक एक तरफ का बे तरफ जेको विंदी या डायरेक्शन यासिर रजा यासिर अली यस सर आप भी बताइए ना सर पढ़ रहे हैं सेवन एग्जांपल पढ़ लिया एग्जांपल सेवन एट पढ़ रहे हैं नहीं क्या कह रहे हैं सर सिग्नल वी की आवाज कट रही है आपके आप बताओ मैं सुन पर एग्जांपल सेवन
हाँ रिजवान वो तो ठीक है, मगर इसमें क्या कोई रिस्ट्रिक्शन, मॉडल, लूप्स, एजेस डायरेक्टेड, एजेस अनडायरेक्टेड, इसके बारे में बताएं। शाबाश। इन में भी सागी गाल तो करे जे के प्रीवियस में अच्छी हो, बस एप्लीकेशन रिलेटेड आ। यासिर बुधायो भला कुछ तगते हलो। सर यासिर मां यहो आता बुधायो सर इनमें जो आ असर मॉड्यूल जो होंगे सॉफ्टवेयर में एप्लीकेशंस में ये डायरेक्टेड एजेस होंगे इन में अस मॉड्यूल्स हाँ एक मॉड्यूल मॉड्यूल बिन्हीं बच में इंटरेक्शन या कनेक्शन चई सकता उन में जो प्रोसेस होंगे वो ये होंगे मॉडल डिपेंडेंसी डिपेंडेंसी ग्राफ डायरेक्टेड एजेस वगैरह जी सर अनडायरेक्टेड के बारे में साइड में तो डायरेक्टेड एजेस होता है ना मतलब जी में लिखल है डायरेक्टेड एजेस फ्रॉम मॉड्यूल टू सेकंड मॉड्यूल हाँ मिसाल ए का बी ते एजेस अगर का एडी बने थी ए का बी उनमें डायरेक्शन ही दी ना सेकंड मॉड्यूल डिपेंड अपॉन एन एग्जांपल ऑफ अ प्रोग्राम डिपेंडेंसी ग्राफ फॉर अ वेब ब्राउजर इज शोन इन फिगर नंबर 9 सेकंड मॉड्यूल डिपेंड्स अपॉन फर्स्ट सागो या डायरेक्टेड ग्राफ इनमें भी थी यस सर सागो या एयरलाइन रूट्स वगैरह ये डिपेंडेंसी ग्राफ ही फॉर्म थेला ही दिसो प्रेसिडेंस ग्राफ एंड कन current processing so the computer program can be executed more rapidly by executing certain statements concurrently it is tired a code sara program kya hunda if 5 then execution otherwise not eda code sara ta kya hunda and ena me it is important not to execute a statement that requires results of statements not yet executed The dependence of statements on previous statements can be represented by a directed graph. Means direct. The dependence of statements on previous statements can be represented by a directed graph. सही है? माना कई भी statement ना लिखो, वो depend करे previous statement पे. Dependence graph. Each statement is represented by a vertex and there is an edge from one statement to a second statement if the second statement cannot be executed before the first statement chahe to hena mein each statement represented by vertex and there is an edge from statement to second edge hundi one statement to second statement je kade second statement a wo execute nahi sake Before the first statement, this resulting graph is called precedence graph. A computer program and its graph are displayed in Figure 10. For instance, the graph shows that statement S5 cannot be executed before statement say. And hence, the graph, मतलब जो को second statement आ वो one का अग में execute नहीं सके, अग में first ही execute थी दो. हाने हे जो को 5 आ इट कैन नॉट बी एग्जीक्यूटेड बिफोर S4 3 S2 1 हाने दसो जदे हे एग्जीक्यूट थिंदो त हते ए के वैल्यू मिलंदो त सी एग्जीक्यूट थिंदो उने का पो हे डी एग्जीक्यूट थिंदो त S5 एग्जीक्यूट थिंदो माने जो को सेकंड स्टेटमेंट आ छो त डी जो वैल्यू हते असा के मिलंदो बी प्लस ए त असा के हते S5 एग्जीक्यूट थिंदो
जे डी जो वैल्यू ही न होंदो इते ते एग्जीक्यूट एस5 किए थिंदो द सेकंड स्टेटमेंट डिपेंड्स अपॉन फर्स्ट स्टेटमेंट दिस इज प्रेसिडेंस ग्राफ ठीक है ताहिर यस सर क्लियर है ग्राफ सर द प्रीवियस देखने एग्जीक्यूट द सेकंड स्टेटमेंट एग्जीक्यूट मतलब बायोलॉजिकल नेटवर्क्स भी आए इन में हाँ इन जो दिसो एक्स है जे की थोरे एक ब थ्योरी रहल है ये ता पढ़ी वट जो पान बाकी रही गाल या त एक्सरसाइज जो एकड़ो क्वेश्चन इते कई था वने हाँ दिसो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन ड्रा ग्राफ मॉडल सब दिसो उन सबनी के करनो आ हाँ इन में दिसो ड्रा ग्राफ मॉडल्स ता सब पोइते पढ़ी आया हो ता इन ता के ये माइंड में रखना पौंदा तो ता जे ग्राफ ठांदा स्टेटिंग द टाइप ऑफ ग्राफ फ्रॉम टेबल 1 टेबल वन जो मथे अस डिस्कस किया यूज टू रिप्रेजेंट एयरलाइन रूट्स वेयर एवरी डे देर आर फोर फ्लाइट्स फ्रॉम बोस्टन टू न्यूयॉर्क टू फ्लाइट्स फ्रॉम न्यूयॉर्क टू बोस्टन थ्री फ्लाइट्स फ्रॉम न्यूयॉर्क टू मियामी टू फ्लाइट्स फ्रॉम मियामी टू न्यूयॉर्क वन फ्लाइट फ्रॉम न्यूयॉर्क टू डेट्रॉइट टू फ्लाइट्स फ्रॉम डेट्रॉइट टू न्यूयॉर्क थ्री फ्लाइट्स फ्रॉम न्यूयॉर्क टू वॉशिंगटन two flights from Washington to New York and one flight from Washington to Miami. And a question in me you are, draw the graph models. And in me, draw the graph models. An edge between vertices representing cities that have a flight between them in either direction. In either direction means from A to B या B to A. एडे जो ताँके graph इन्हें में ठायन हुआ. Question समझे में आयो ताँके? Means sir undirected graph ठायन हुआ है ना A जो. In either direction मतलब from in either A to B or B to A like this.